हेलो एवरीवन, मैं हूं वर्षा और आप देख रहे हैं माइक्रोवेव रेसिपीज। आज हम बनाएंगे सभी की ऑल टाइम फेवरेट चाय। आप सोच रहे होंगे चाय बनाने में ऐसा क्या है जो मैं आप लोगों को वीडियो बना के चाय बनाना सिखा रही हूं। इस चाय को हम बनाएंगे माइक्रोवेव के अंदर, जिसके कारण ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। टेस्ट और कंसिस्टेंसी में एकदम परफेक्ट रहेगी। तो चलिए माइक्रोवेव में चाय बनाना शुरू करते हैं। माइक्रोवेव सेव ग्लास बोल में लेंगे 1.5 यानी कि 1.5 कप दूध। जिस कप से चाय बनानी है उसी कप से दूध का माप लीजिएगा। 1 चम्मच किसा हुआ अदरक, 2 इलायची जो हमने कूट कर ली है, जिसके कारण इसका दाना और छिलका अलग हो गया है। 1 टीस्पून चाय पत्ती, 2 टीस्पून चीनी। अगर आपको ज़्यादा मीठी चाय पसंद है तो थोड़ी और चीनी डाल सकते हैं। इसे माइक्रोवेव कीजिए 2 से 3 मिनट के लिए। टाइम डिपेंड करता है माइक्रोवेव के वॉटेज के ऊपर। हमने यहाँ पे 900 वॉट का माइक्रोवेव यूज़ किया है। अगर आपके माइक्रोवेव का वॉटेज कम या ज़्यादा है तो टाइम में हल्का सा अंतर आ सकता है। जिस मोड पर आप खाना बनाते हैं उसी मोड पर चाय बनानी है। ये देखिए चाय बनकर एकदम तैयार है। इसके ऊपर आपको मलाई की लेयर तो दिख ही रही होगी। ये इंडिकेट करती है कि चाय एकदम गाढ़ी बनी है। इसे छान लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। साथ में ही शेयर कीजिएगा उन दोस्तों के साथ जो माइक्रोवेव कुकिंग सीखना चाहते हैं, ताकि वो लोग भी इस वीडियो का बेनिफिट ले पाएँ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आपको लाल कलर का सब्सक्राइब बटन नज़र आएगा, उसको दबाइए और उसके पास में ही दिखेगी एक घंटी, उस घंटी को भी दबा दीजिए। घंटी को दबाने से ये होगा कि मैं जब भी नया वीडियो डालूंगी तो आपके फ़ोन में बजेगी घंटी और आप इस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। तो मिलती हूँ आपसे किसी नई माइक्रोवेव रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।